हेलो दोस्तों, मेरा नाम है बलराम शर्मा। मैं आपका अपने ऑफिशियल BR शर्मा यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि हम हॉरिजेंटल और वर्टिकल कॉन्सेप्ट लगाकर कीबोर्ड पर कैसे हाथ सेट करें, और साथ में अगर हमारे हाथ सेट हो चुके हैं कीबोर्ड पर तो कैसे अपनी टाइपिंग इंक्रीज करें। तो बात करते हैं इन टॉपिकों पर। मिलते हैं एक छोटे से इंट्रो के बाद। हो सके दोस्तों ये वीडियो थोड़ी लेंदी हो जाए, आप मैं इसकी टॉपिक वाइज टाइम ड्यूरेशन डाल दूंगा कि कौन सा टॉपिक किस ड्यूरेशन से स्टार्ट है। आप नीचे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। ठीक है, थोड़ी वीडियो तो थोड़ी लेंदी होगी, तो आप जो भी टॉपिक देखना चाहते हैं आप सीधे डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। टाइमिंग शेयर कर दूंगा मैं। ठीक है दोस्तों, तो मेरा ये वीडियो बनने का पर्पज यही है। मैं सिर्फ इसमें हॉरिजेंटल और वर्टिकल का कॉन्सेप्ट बताऊंगा कि कैसे आपको कीबोर्ड हाथ सेट करना है। बस मैं हाथ सेट करना बता रहा हूँ। स्टार्टिंग कैसे टाइपिंग करते हैं, हाथ सेट कैसे करते हैं। ठीक है, तो ये हमारा फॉर्मेट है टाइपिंग के लिए। ये कीबोर्ड है। ठीक है, ये इसमें सर्कल दिए हुए हैं, आपको थोड़ा ज़्यादा लग रहे होंगे ये तो, क्योंकि इसमें ये बस आपको अल्फ़ाबेटली देख लें। ठीक है, बाकी ये जो नंबरिंग पर लिखे हैं या शिफ्ट एंटर लिखे हैं इनसे कोई मतलब नहीं, सिर्फ हमें अल्फ़ाबेटली देख लें। ठीक है, तो इसमें हॉरिजॉन्टल होता है आपका ASDF। ठीक है, और इधर से हो गया सेमी कोलन LKG। आपको स्टार्ट करना है सिर्फ लेफ्ट हैंड का जो आपको की रखनी है। ये देखो, ये लिखी है डार्क ग्रीन A पे, ब्लू S, जो रेड है D, और येलो F। ठीक है, ये चार बस फिंगर रखनी है यहाँ पे, और इधर से स्टार्ट करना है। ये ग्रीन है तुम्हारी सेमी कोलन, और पिंक वाला L, और जो लाइट ग्रीन है वो K, ये मैरून J सॉरी। ठीक है, ये डबल दी है वो इसी से कवर करनी है। ठीक है, इसलिए डबल दी रखा है, आपको इसी करना है। सिर्फ आपको ASDF यहाँ पे रखनी है चार, और इधर से लिखनी है सेमी कोलन LKJ। यहाँ पे ही आपको बस उंगली रखनी है। टाइप करते समय जहाँ भी टाइप करो, जैसे J टाइप किया उसका N आया तो N दबाया, फिर J पे पहुंच गए। अगर K पे कर रहे हैं तो K वाली उंगली से M दबाया, M के बाद फिर K पे पहुंच गए। जहाँ फिंगर हमारी ये होम रो है, इसी पे आपको दोबारा टाइप करने के बाद उंगली वहीं पर रखनी है। ठीक है, ये हमारा होम रो है। ठीक है, तो ये आपको हॉरिजॉन्टल हो गया ASDF। ठीक है, ये QWERT, और ये ZXCB, ऐसे करके ये तुम्हारा हॉरिजॉन्टल रो है। तो आपको स्टार्टिंग में क्या करना है, आपको 5 दिन आपको हॉरिजॉन्टल देना है ASDF। ठीक है, चार मतलब 5 दिन ASDF लेफ्ट हैंड से, और राइट हैंड से आपको सेमीकोलन LKJ, ये आपको 5 दिन टाइप करने हैं। ठीक है, उसके बाद फिर हॉरिजॉन्टल द्वारा QWERT, और राइट हैंड से आपके POIU, ये आपको 5 दिन ये टाइप करने हैं हॉरिजॉन्टली। फिर 5 दिन आपको नीचे ZXCB लेफ्ट हैंड साइड से, और राइट हैंड साइड से आपको फुल स्टॉप, कॉमा, M और N। ठीक है, ये सीधी फिंगर सीधी मिल रहे हैं। ठीक है, ठीक है, N M पिंक से जो भी बटन है, अब इसका स्क्रीन ले मोबाइल से तो आप उसको देखते रहें। ठीक है, ये तुम्हारा कौन सी रो पे किस पे जा रहा है। ठीक है, ये तो हो गया आपका हॉरिजॉन्टल कॉन्सेप्ट। आपको यानी कि 15 डेज हो गए, 5 5 10 5 15 दिन, 15 दिन आपके ये हो गया। उसके बाद क्या करना है आपको, फिर देना है वर्टिकल टाइम। एक्चुअली में क्या होता है वर्टिकल, समझ रहे हो? वर्टिकल ये तो हॉरिजॉन्टल हो गया सीधा, ये वर्टिकल हो गया QAZ। ठीक है, QAZWSX। ठीक है, इधर से हो गया P सेमीकोलन और फुल स्टॉप। ये हमारा ये जो है वही फॉर्मेट है, सिर्फ आपको P सेमीकोलन डॉट फुल स्टॉप, ऐसे ही OL और कॉमा IKM, ये वर्टिकल है। ठीक है, UJNYHB। आपको क्या करना है, ये भी आपको टाइप करने 2-2 दिन, कम से कम 2 दिन दें तो ज़्यादा अच्छी बेटर टाइम है। अगर एक दिन दें तो आपकी जैसे टाइमिंग मिले आप जैसे दे सकते हैं। ठीक है, आपको 1-1 2 दिन आपको इनको सेट करना है। इससे क्या होगा कि हम जब भी टाइप करते हैं तो जैसे X दबाना है तो हमारी क्या होती है, उंगली ये दो दो उठ जाती है साथ में, तो ये कभी Z भी साथ में बटन दब जाती है, या वही उंगली ये इनके की में आ जाती है। तो दोनों बटन कीज उसमें वर्ड में टाइप हो जाता है, इसलिए हमारी गलती ज़्यादा होती है। तो हमें वर्टिकल इसीलिए हमें करना है कि जो QAZ, इसमें हमारा हाफ सेट जैसे ही होगा QAZ, तो उसी वर्ड के की जो बीच है ना, बीच सेंटर में वहीं पे की जानी चाहिए, तो वही बटन दबाएगा। लेकिन हम क्या करते हैं स्टार्टिंग में, गलती तो सबसे होती है हमारी, जैसे ये A से उठाएंगे उंगली इधर ले जाएंगे तो या तो शिफ्ट के साथ दबेगी, कैपिटल दबाएगा, या S दबाएंगे तो S के बाद अगर X आया तो क्या करते हैं कि X दबाने के चक्कर से हमारी जो उंगली होती है ये वाली सेकंड वाली, तो उठ के Z के साथ भी आ जाएगी, तो Z भी दब जाता है, दोनों की दब जाती हैं। तो इसको बचने के लिए हम क्या करेंगे, वर्टिकल भी हमें टाइप करना है। ठीक है, QAZ WSX EDC हमारा वर्टिकल है। ठीक है, और इधर से क्या करना है, P सेमीकोलन और फुल स्टॉप, OL, और ये हो गया कॉमा IKM।
यही आपका वर्टिकल था, ठीक है। मेरा कॉन्सेप्ट बस यही बताना है कि आपको ये डबल की दबाने के बचाने का तरीका यही है कि आप सीधा वर्टिकल भी साथ में टाइपिंग करें। आप इसी दो इन QAZ WSF इसको कम से कम 2 दिन करें, ये मतलब 2 दिन ये दोनों कीज इसको मतलब ASDF जैसे हमने रटा था 15 दिन, ऐसे नहीं करना है। ये सिर्फ हाथ सेट करने के लिए हम कर रहे हैं कि हमारा जब भी हाथ जाए तो सीधा की सेंटर में जाए, ठीक है। तो आपको बस ये प्रैक्टिस करनी है, आपको याद नहीं करना। खाली याद करने का तरीका यही है, ASDF और LKGH, और नीचे बॉटम रो ZXCV और ये फुल स्टॉप कॉमा MN, ठीक है। ऊपर टॉप रो QWERT POIU, ठीक है। यही आपको याद करने का तरीका है। बाई का ये वर्टिकल आपको याद नहीं करना, सिर्फ प्रैक्टिस करनी है, जिससे आपकी डबल की ना गलती ना हो, इसलिए, ठीक है। ठीक है दोस्तों, तो मैंने जैसे कि भी बताया, हाथ सेट हो जाए हॉरिजॉन्टल वर्टिकल दोनों तरीका से, यानी कि अपने 15-20 दिन आराम से टाइपिंग में दे दिए। 15-20 दिन के बाद आपको क्या करना है, आपको स्पीड पर सीधा नहीं आना कि हमें सीधी इस पैराग्राफ पे टाइपिंग करने लगे और सीधी स्पीड देखने लगे कि 25-30 आ रही नहीं आ रही है, आपकी स्पीड नहीं बढ़ेगी। अभी आपका हाथ सेट ढंग से नहीं हुआ है, ठीक है। तो हाथ सेट करने के बाद क्या करना है, आपको सिर्फ सीधे पैराग्राफ पे टाइपिंग नहीं करनी है, यानी कि ऑनलाइन सॉफ्टवेयर जो भी किसी पे टाइपिंग नहीं करनी है। आपको सीधा क्या करना है, अपना नाम, अपने रिलेटिव नेम, अपने दोस्तों के नाम, जो भी इंग्लिश में वर्ड है, सिटी के नाम, कंट्रियों के नाम, तो आप सीधा वर्ड में जाकर सीधे उनको टाइप करो, ठीक है। उनको टाइप करो 8-10 दिन आराम से पहले। तो आपको जैसे ही लगता है कि मेरी हाथ से बिल्कुल प्रॉपर हो गया, यानी कि हमारी गलती नहीं आ रही है, हम जैसे ही कोई नाम टाइप कर रहे हैं तो हमारी जो उंगली है सीधी उसी एग्जैक्टली उसी वर्ड पे जा रही है, उसी की पे जा रही है, बिल्कुल भी गलती नहीं कर रहे हैं। तो इसका मतलब आपका प्रॉपर हाथ सेट हो गया है। 8-10 दिन पहले उसी पे आपको टाइपिंग करनी है वर्ड पे, आपको सीधी पैराग्राफ पे नहीं आनी है। तो लगता है आपकी गलती नहीं हो रही है तो आपका 8-10 दिन बाद सेट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो जैसे ही आपके 8-10 दिन हाथ सेट हो जाता है कंप्यूटर पे, आपकी गलतियां कम होने लग जाती हैं। प्रॉपर तो गलती नहीं होती है, मतलब गलतियां होने कम हो जाती हैं। तो आपको फिर क्या करना है, आपको सीधा ऑफलाइन सॉफ्टवेयर है जो भी है आपके पास, उस पर टाइपिंग स्टार्ट कर देनी है। अगर उसमें चैप्टर वाइज है तो उसको चैप्टर वाइज कर दो पहले लेसन फर्स्ट से, और नहीं तो आपके जो भी वर्ड लिखे हैं, कुछ वर्ड आते हैं जिसमें कुछ गेम भी होते हैं ऑफलाइन वाला सॉफ्टवेयर में, तो पहले उनको अपने खेलते रहो जो भी टाइपिंग के। उसके बाद आपको क्या करना है, एक जैसे 15-20 दिन ये आराम से निकल जाएगा, 1 महीना हो जाएगा आपका, मतलब पूरा कंप्लीटली हाथ सेट करने में। 1 महीने बाद फिर आपको करना है टाइपिंग स्टार्ट अपने पैराग्राफ पे। तो पैराग्राफ क्या करना है, ऑफलाइन सॉफ्टवेयर तो ठीक है, और ऑनलाइन साइट है, मैं बता दूंगा अभी कि कौन सी साइट पे जाकर आपको हिंदी टाइपिंग या इंग्लिश टाइपिंग जो भी देना चाहें, कैसे प्रैक्टिस करें। अब नए अगर डाउनलोड करोगे ऑफलाइन सॉफ्टवेयर तो उसमें पेड वर्जन है, सबके पेमेंट देने पड़ रहे हैं, लेकिन फ्री ऑनलाइन साइट है, आप जाके उनको चेक कर सकते हैं, मतलब टाइपिंग दे सकते हैं। तो मैं बता दूंगा अभी कौन सी साइट है, दो साइट बता देता हूँ, ठीक है, बता देता हूँ अभी। उसके बाद बात करते हैं, जैसे ही आपका हाथ सेट हो जाए तो उन पर आप प्रैक्टिस कर देना। पहले छोटे छोटे वर्डों पे प्रैक्टिस करना, ये नहीं कि आप सीधे बड़े बड़े वर्डों पर चैप्टर पे लग गए सीधे, आपको पहले छोटे छोटे वर्ड के लेसन करने हैं। और शुरुआत में तो एक एक चैप्टर को, मतलब एक चैप्टर आज किया 3-4 दिन में फिर वही रिपीट करना है, आपको चैप्टर रिपीट करने हैं, पहले चैप्टर रिपीट करने हैं ज्यादा, मतलब वैसे नए चैप्टर नहीं लेने, क्योंकि बार बार रिपीट हो, तो इस चक्कर से चैप्टर रिपीट करने हैं आपको पहले 15-20 दिन आपको चैप्टर रिपीट करने जाते रहे, जितने भी 8-10 चैप्टर ले लो, उसके जैसे 10 दिन पहले 10 चैप्टर कर लिए, उसके जस्ट 10 दिन बाद जैसे 11 दिन आया तो पहले चैप्टर से दोबारा स्टार्ट करो उसी लेसन को, उसी चैप्टर को, फर्स्ट वाले को। तो इस तरीके से रिपीट करने हैं चैप्टर। उसके बाद जैसे ही आपका ये महीने आप आराम से आप देते रहो तो आपकी आराम से स्पीड 15 से 25 वर्ड पर मिनट आराम से निकलने लग जाएगी। 15 से 25 आराम से निकलने लग जाएगी 1 महीने बाद, यानी कि आपके 2 महीने 15 से 25 वर्ड आराम से हो गए। उसके बाद क्या करना है, आप कितने भी तुम, अब तुम्हारे टाइमिंग के ऊपर है, 25 मिनट में कितने भी टाइमिंग में आ रही है, आप या तो टाइमिंग कम दे रहे हैं, समय कम दे रहे हैं, या तो 10-5 मिनट दे के आप बंद कर देते हैं दिन में, या फिर आपको बिल्कुल दे नहीं रहे हैं। तो आपको ये देखना पड़ेगा कि कितना टाइम दे रहे हैं। आपको आराम से, अगर घर पे सिस्टम है तो आराम से तुम 2 टाइम तो टाइपिंग करो ही करो, 10-10 मिनट की, यानी कि 2-3 बार टाइपिंग करो 10-10 मिनट की, ठीक है, घर पे सिस्टम है तो। और उसके बाद क्या करना है, आपको लगे कि यार अब स्पीड नहीं बढ़ रही है, 25 का फिर प्रैक्टिस करते रहो। अगर लगे कि स्पीड नहीं बढ़ रही तो उसका सबसे बेस्ट तरीका यही है, आप 3rd या 4th स्टैंडर्ड की किताब लें, इंग्लिश या जो भी है, और ऑनलाइन ऑफलाइन बिल्कुल चैप्टर करते हैं बिल्कुल क्लोज, उनसे कोई मतलब नहीं रखना है। पैराग्राफ लेना है, किताब लेनी है स्टैंडर्ड 3rd या 4th की, बगल में रखनी है, और डिस्प्ले वर्ड पे गए सीधे, ठीक है। डिस्प्ले पे मतलब सीधी हमें साइड में रख के पैराग्राफ पे टाइपिंग करनी है। अगर स्पीड इंक्रीज करनी है तो हमें
ठीक है। अब टाइपिंग स्पीड बनाने की बात आती है तो हम क्या करेंगे, हमें पैराग्राफ पे टाइपिंग स्टार्ट करनी है, यानी कि साइड में पैराग्राफ रख के टाइपिंग स्पीड करनी है। तो उसके लिए क्या करना है, 3rd या 4th स्टैंडर्ड की किताब लेनी है, छोटे वर्ड जिसमें छोटे वर्ड आते हैं, चाहे इंग्लिश की हो या हिंदी की, जिसकी भी आप टाइपिंग कर रहे हो, तो सबसे 3rd या 4th स्टैंडर्ड की बुक लेनी है आपको, ठीक है। उसको साइड में रखना है, कीबोर्ड हाथ सेट हो चुका है, सीधा जैसे रो, मिडिल रो या हम रो बोलते हैं, उस पर हाथ सेट करना है, बगल में कीबोर्ड पर रखा। अब बस उसको देखते हुए टाइप करते रहना है, ठीक है। साइड में रख के पैराग्राफ, बिल्कुल डिस्प्ले बिल्कुल छोड़ दो अगर स्पीड इंक्रीज करनी है तो साइड में पैराग्राफ रख के टाइपिंग स्टार्ट करो। तो उसके बाद क्या करना है, बार बार नजर, इसमें क्या दिक्कत आती है हमें कि बार बार नजर हमारी डिस्प्ले पे जाती है कि हम वर्ड गलत लिख रहे हैं या सही लिख रहे हैं, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है। तो उसके लिए क्या करो आप, कोई कपड़ा लो या कुछ कार्टून टाइप कुछ भी हो, जैसे उसको डिस्प्ले पे हम मतलब कवर कर सकें, उस डिस्प्ले को, मॉनिटर है तो मॉनिटर है, लैपटॉप जो भी है उसको कवर कर सकें। कपड़ा ले लो, मोटा हो थोड़ा सा, कोई दिक्कत नहीं है, उसको डिस्प्ले पे डाल दो, यानी कि ट्रांसपेरेंट नहीं होना चाहिए, उसमें आर पार दिखना नहीं चाहिए। तो आप उसको कपड़े को डाल दो उस डिस्प्ले पर। मैं तो भाई यही तरीका किया था, बाकी क्या आपकी इच्छा है जैसे करो। तो डिस्प्ले बिल्कुल कवर कर दो, उसके बाद कीबोर्ड बगल में और लेफ्ट साइड में आपकी बुक रखो, ठीक है। अगर ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है डिस्प्ले में नहीं है, तो डिस्प्ले के अगर लेफ्ट साइड से बार बार प्रॉब्लम आ रही है टाइपिंग करने में, तो डिस्प्ले में अगर कंप्यूटर मॉनिटर है जो, उसको पीछे पीछे खिसकाओ और सामने डिस्प्ले के नीचे रखो बुक को, ठीक है। डिस्प्ले मत देखो, लेकिन सबसे नीचे डिस्प्ले के नीचे रख लो भले बुक को, डिस्प्ले को पीछे मतलब थोड़ा अगर टेबल है तो पीछे कर दो, और कीबोर्ड को थोड़ा अपनी साइड खींच लो, और मॉनिटर और कीबोर्ड के बीच में बुक रख लो जो भी है, या मतलब पैराग्राफ का अगर कोई प्रिंटेड पेज पड़ा हुआ है वो रख लो। पर मतलब डिस्प्ले से चैप्टर बिल्कुल बंद कर दो टाइपिंग करना, चैप्टर से स्टार्ट करो पैराग्राफ से। तो पैराग्राफ साइड में रखो, उसके बाद सिर्फ बार बार नजर जाने के लिए बस मैंने बताया कपड़ा डाल दो। जितनी भी गलती हो कोई दिक्कत नहीं है, आप सिर्फ पैराग्राफ बगल में रखो, और जब तक एक चैप्टर पूरा खत्म हो जाए उसके बाद टाइपिंग करते रहो करते रहो करते रहो, बिल्कुल भी रुकना नहीं है, बिल्कुल भी देखना नहीं है क्या गलती है क्या नहीं है, ना टाइपिंग लगाना है कितनी क्या स्पीड निकल रही है, कोई मतलब नहीं है, सिर्फ टाइपिंग करने से मतलब। एक चैप्टर पर डे खत्म करना है आपको एक बार में। 3rd स्टैंडर्ड 4th स्टैंडर्ड में कितने वर्ड होते हैं, 300 से 400 वर्ड होते हैं चैप्टर में, तो आपको उसको एक बार में टाइप कर देना है। तो इस तरीके से आपको करीबन 20 दिन दे दो बस सिर्फ चैप्टर पे, यानी कि पैराग्राफ पे 20 दिन टाइमिंग दे दो, और ना तो कभी बीच में 20 दिन के अंदर, ना तो बीच में बिल्कुल टाइपिंग टेस्ट दो, ना बिल्कुल डिस्प्ले पे या ऑनलाइन साइट मतलब ऑनलाइन साइट पे बिल्कुल भी मतलब मत देखो कि मेरी स्पीड बढ़ी कि नहीं बढ़ी। 20 दिन बस आराम से चैप्टर वाइज आपको पर डे 20 दिन 20 चैप्टर खत्म कर दे देने हैं। 3rd या 4th जो भी स्टैंडर्ड की बुक है, छोटी छोटी वर्ड होगी वो खत्म कर देनी है। तो उसके बाद क्या होगा आपका, जैसे ही खत्म होती है उसके बाद फिर जाना भाई साहब पैराग्राफ पे, ऑनलाइन सॉफ्टवेयर हो, ऑफलाइन हो, ऑनलाइन पैराग्राफ हो, कुछ भी हो, मैं डेफिनेटली कहता हूँ आपकी 15 वर्ड पर मिनट आराम से बढ़ गई होगी, इंक्रीज आराम से हुई होगी। 10 से 15 वर्ड मतलब 10 से तो अपर ही किया होगा, 10 से नीचे आपकी वर्ड ऊपर ही बढ़ी होगी, यानी कि आपकी स्पीड मैं डेफिनेटली कह रहा हूँ आपकी 10 वर्ड पर मिनट से ऊपर ही बढ़ी होगी, यानी आपकी पहले 25 थी तो 35 हो गई होगी, और अगर 15 आ रही होगी तो 25 आ रही होगी, जो भी है 20 आ रही होगी, यानी 10 से 15 वर्ड पर मिनट आराम से बढ़ी होगी डेफिनेटली, अगर आपने प्रॉपर तरीका से मैंने बताया उस तरीके से आपने टाइपिंग की है तो। बाकी अदरवाइज आपकी इच्छा है आप कैसे करना चाहते हो टाइपिंग को। और दूसरी बात है, थोड़ी बोरिंग सब्जेक्ट है टाइपिंग, मैं मानता हूँ बहुत बोरिंग लगती है, पढ़ाओ लगती है, तो इसके लिए सबसे बेस्ट तरीका है 8-10 दिन बिल्कुल छोड़ दो। अगर लगता है कि यार स्पीड नहीं बढ़ रही, कुछ नहीं हो रहा, आप बिल्कुल टाइपिंग छोड़ दो, कंप्यूटर कीबोर्ड देखना ही नहीं है। अगर बाहर जा रहे हैं तो जाओ मत उस कोचिंग में, घर पे ही सिस्टम है तो कीबोर्ड छोड़ दो बिल्कुल। 8-10 दिन तो बिल्कुल ही छोड़ दो कि मुझे टाइपिंग सीखनी है, लेकिन ये नहीं कि आप 3-4 महीने का गैप देते हैं, सिर्फ 10 दिन ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। 10 या 15 दिन आप बिल्कुल छोड़ दें, आराम से रिफ्रेश होकर दिमाग रिफ्रेश करें, आप ध्यान कहीं और लगाएं, अपना कहीं भी जो भी काम है अदर करें, बिल्कुल इसको छोड़ दें 15 दिन। उसके बाद 15 दिन बिल्कुल स्टार्ट दोबारा करना है आपको, जहां से पैराग्राफ से स्टार्ट किया वहीं से करना है आपको, और कुछ नहीं करना, लेकिन स्टार्ट कर देना। अगर आपने 5-6 महीने का 4-5 महीने का गैप दे दिया तो वो बिल्कुल जो पहले जो 1 महीना दिया था वो बिल्कुल बेकार हो गया, आप जीरो लेवल से फिर स्टार्ट करोगे टाइपिंग के लिए। तो बस आपको बस 15 दिन का एक गैप लेना है, उसके बाद फिर स्टार्ट कर देना है आप, ठीक है। और उसके बाद टाइपिंग पैराग्राफ पे जैसे 1 महीने आपकी स्पीड बढ़ेगी, जो टाइपिंग करो ठीक है, आपको लगे स्पीड लग गई है तो आपको और सुधार करना है, यानी कि और इंक्रीज करनी है स्पीड। तो उसका बेस्ट तरीका यही है कि आप उसके बाद बैक स्पेस, अगर सॉफ्टवेयर है तो बैक स्पेस पे बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाना है, यानी कि बैक स्पेस से मतलब बिल्कुल भी कोई भी गलती हो बिल्कुल हो जाने तो बैक स्पेस बिल्कुल छोड़ देना है। और ऑनलाइन कर रहे हो, मैं साइट पे बता रहा हूँ, बता दिए हैं जो भी है ऑनलाइन साइट बता देता हूँ अभी, उसमें बैक स्पेस कर दो लॉग, और बाकायदा टाइपिंग करते हो बस, चाहे गलती हो या कुछ भी हो, कितनी स्पीड से कोई मतलब नहीं, सिर्फ पहले करो बैक स्पेस
ब्लॉक, यानी कि बैक स्पेस अब लेना नहीं है अगर और स्पीड बढ़ानी है तो। यानी कि अगर कहीं 35 मांगते हैं तो आप वहां पे करीबन आप घर प्रैक्टिस करके जाओ 40 वर्ड से, यानी कि 40 तो करनी है, हो सके 45 से अपर ही लेके जाओ अगर टाइपिंग क्रॉस करनी है, क्योंकि वहां पे जब टाइपिंग देने जाते हैं तो हाथ होते हैं नर्वस भाई साहब, और वो टाइपिंग गड़बड़ हो जाती है बिल्कुल। अच्छा अगर वो उतनी एग्जैक्ट लेके चल रहे हो 35 वर्ड निकल जाए तो वहां पे नहीं निकलेगी। आप यहाँ 45 निकालोगे अगर तो कॉन्फिडेंस आएगा, कॉन्फिडेंस से हाथ नर्वस नहीं होंगे, बिल्कुल आराम से निकाल लोगे। लेकिन 35 के लिए 45 करनी पड़ेगी आपको स्पीड। तो सब बैक स्पेस बिल्कुल लॉक कर दो, विदाउट बैक स्पेस के द्वारा टाइपिंग करो, और जैसे ही पैराग्राफ पे लग रहा है कि हाँ मैं बैक स्पेस कम यूज करने लग गया या नहीं कर नहीं रहा हूँ, फिर द्वारा पैराग्राफ पे आ जाओ। यानी कि फिर आपको बड़ी स्टैंडर्ड की किताब लेनी है, 6, 7, 7, 8 ले सकते हो जो भी है, यानी कि बड़े बड़े जिसमें भी होते हैं उस पर कॉन्सेप्ट करो, उस पर वर्ड पर टाइपिंग करो, बस इसका सीधी सी कॉन्सेप्ट यही है। आपको जब भी टाइपिंग करो फिंगर हमारी उसी पे दिमाग से कंसंट्रेट होनी चाहिए कि उसी वर्ड पे जाए, बस इतना सा है। और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं टाइपिंग के लिए, मैं तो बस इतना ही, मैंने जो अपना पर्सनल एक्सपीरियंस था मेरा यही था कि मैंने अपनी कैसे बढ़ाई। मैं भी 2-4 बार जब टाइपिंग में शुरुआत में फेल होते हैं तो हमें भी लगता है कि मेरे बस की बात टाइपिंग नहीं है, लेकिन टाइपिंग टेस्ट देने के तो वहाँ पे जब बंदे मिले ना कि वास्तव में उनकी 50 वर्ड पर मिनट निकल रही थी, तो मैं लगा यार जब ये कर सकते तो हम भी कर सकते हैं। तो उसी चक्कर से द्वारा फिर अपना इंटरेस्ट द्वारा लगाया। बोरिंग सब्जेक्ट तो लगती है, 1-2 जगह जब टाइपिंग फेल हुए तो लगा यार हमारे बस की बात नहीं, मैंने छोड़ दी थी बिल्कुल। लेकिन जब लगे दूसरे जब टाइपिंग देने गए द्वारा टेस्ट हुआ तो कुछ लगे पास होने लगे, तो मैं यार जब दूसरे कर सकते हैं तो हम भी कर सकते हैं। सीधा सा तरीका यही है, अपना इंटरेस्ट लगाओ इसमें, बोरिंग समझ के करोगे तो नहीं कर पाओगे। ठीक है दोस्तों, टाइपिंग का सबसे बेस्ट तरीका ये है, इंटरेस्ट के साथ टाइपिंग करें, बोरिंग ना समझें इसको। बोरिंग लगे तो आप 10-15 दिन का रेस्ट लें। और हमें भी ऐसे लगता था यार कि हमसे टाइपिंग नहीं होगी, शुरुआत में ऐसे ही लगता है कि पहले 2-4 दिन में ऐसे लगता है कि शायद टाइपिंग हम नहीं कर पाएंगे, बिल्कुल अलग ही सिस्टम है इसका तो भैया। लेकिन जब बाबू के क्लर्क के दिए का एग्जाम तो हम सीधे टाइपिंग देने चले गए, नहीं चलो देख के लेते हैं, लेकिन हमसे नहीं निकली। लेकिन साथ के लड़के कुछ निकाले, एक आध लड़के साथ के नहीं, मतलब कोई तो एग्जाम में कंप्यूटर रहा होगा तो उसने निकाला होगा। तो यार जब ये निकाल सकता है 50 वर्ड पर मिनट, हमारी निकल रही है 15 वर्ड पर मिनट, तो कुछ तो फर्क होगा ना। तो उसने प्रैक्टिस की, सीधा सा है फंडा है कि जो प्रैक्टिस करेगा वो निकाल लेगा। टाइमिंग देनी पड़ेगी, अगर टाइपिंग प्रॉपर निकालना चाहते हो 40-45 तो आपको 3-4 महीने तो आराम से देने पड़ेंगे टाइमिंग ढंग से। ठीक है, विदाउट टाइपिंग के सीधे 3-4 महीने आराम से टाइपिंग कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, साइट बता देता हूँ। आप अगर आपके पास सॉफ्टवेयर नहीं है, आजकल सॉफ्टवेयर परचेज करने पड़ते हैं, तो मैं आपको सीधा ऑनलाइन टाइपिंग के वेबसाइट बता देता हूँ। एक तो आपकी इंडिया टाइपिंग है ही, इंडिया टाइपिंग देख लो आप। मैं सजेस्ट करूंगा अगर आप स्टार्टिंग में ही टाइपिंग स्टार्ट कर रहे हैं, अभी स्टार्ट किया ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, तो आप पहले इंडिया टाइपिंग में दें। इसके थोड़े वर्ड ठीक है, ठीक है, इसके ज़्यादा वर्ड हार्ड नहीं है। तो आप इसमें इस तरीक़ा से कुर्तीदेव, इनस्क्रिप्ट, कुर्तीदेव, जो भी जिस फ्रंट पे देना चाहिए इंग्लिश हिंदी, आप यहाँ से जाके टाइपिंग टेस्ट पे जाके दे सकते हैं। ठीक है, टाइपिंग एग्जाम में कुर्तीदेव, रेमिंगटन, गैल, इनस्क्रिप्ट, कीबोर्ड, हिंदी, जो भी देना चाहें अब, ठीक है, आप इस पे जाके दे सकते हैं। ठीक है, दूसरा है आपकी साइट है, न्यू साइट है, उसमें थोड़े वर्ड हार्ड रहते हैं लेकिन अच्छी है। अगर आप स्पीड बढ़ाना चाहते हैं, स्पीड आपकी 50-60 से ऊपर ले जाना चाहते हैं, 35-40 निकल रही है तो तुमको थोड़ा हार्ड वर्ड की प्रैक्टिस करनी होगी। तो उसके लिए आपकी TMUT के नाम से साइट है, आप इस पर जाके आप सर्च करें। ठीक है, ये तुम्हारा DMT फ्री ऑनलाइन सर्विस है, कुछ पेड नहीं है। सॉफ्टवेयर बाकी के अब तो पेड करने पड़ते हैं। आप इस पे जाके, ठीक है, टाइपिंग देने, इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट, हिंदी टाइपिंग टेस्ट, ठीक है, आप जिस पे भी देना चाहें उस पर जाके मैं थोड़ा सा चेंज कर दिया है, पहले फॉर्मेट अलग तरीके से खुलता था। ठीक है, नीचे ही आया था, यहाँ डिस्प्ले भी आया था कौन सा किस फॉन्ट पे आप करना चाह रहे हैं। ठीक है, अब ये थोड़ा चेंज कर दिया। MS वर्ड इन हिंदी, काफ़ी टाइम है इसमें, कैसे भी करके कई चीज़ें वो हैं, आप किस में भी आप जाके टाइपिंग दे सकते हैं। इसमें लिखा है यूनिकोड कुर्तीदेव पे हिंदी स्क्रिप्ट कीवर्ड पे, तो आप जिस पे देना चाहें उस पर टाइपिंग दे सकते हैं। ठीक है, काफ़ी सारे प्रैक्टिस इसमें दे रखे हैं। चैट मतलब पैराग्राफ बहुत है इसमें, एक आध पैराग्राफ नहीं, लेसन काफ़ी है। अब देखो 60-61 इसमें न्यू, देखो ये 65 चैप्टर है इसमें। आप आराम से टाइपिंग करें, 15 मिनट 20 मिनट जो भी टाइमिंग है आप इसमें जाके दे सकते हैं। ठीक है, बस ज़्यादा वीडियो लेंथी हो रही है मेरी, तो मैं इसको फिनिश करता हूँ। ज़्यादा वीडियो लेंथी थोड़ी इशूज कर देती है। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें
और मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकॉन बटन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।